हेलो फ्रेंड, मैं डॉक्टर जितेंद्र मोहन वट्टा, जौनपुर। आज हम लोग काली साल 200 या 6 या 30 डॉक्टर इबिनास के होम्योपैथिक लीडरनेस के सिम्टम के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। मैं डॉक्टर जितेंद्र मोहन वट्टा, जौनपुर। मोबाइल नंबर 91 40 39 27 04, 99 35 67 37 खांसी में स्लेस्मिक झिल्लियों से हरा या पीले रंग का स्राव, गीली खांसी और गले में घरघराहट की आवाज़, शरीर के विभिन्न अंगों की संधियों में बात की पीड़ा। यह दर्द एक संधि से दूसरी संधि तक आता जाता रहता है। रोग गर्म कमरे में रहने तथा शाम के समय बढ़ता है, परंतु खुली हवा में रहने पर घट जाता है। जिन रोगों की नई या प्रारंभिक अवस्था में पल्था टीला का इस्तेमाल होता है, उन सभी रोगों की पुरानी अवस्था में काली साल 200 या 6 या 30 का उपयोग किया जाता है। पल्था टीला 200 देने से भी लाभ होता है। मोटा कफ, टीला गाढ़ा नाक की तरह से खांसने से निकलता है। वैसे तो काली साल का सिद्धिकरण नहीं हुआ है, मगर बैक्टीरिया मेडिका में वर्णित अन्य दवाओं की तरह सुसलर द्वारा प्रतिपादित सिद्धांत के अनुसार होम्योपैथिक के अनुसार इसके श्रेष्ठ उपयोग के कई उदाहरण प्राप्त हुए। अनेक लक्षणों में यह पल्था टीला 200 की पूरक औषधि के रूप में प्रयुक्त हो सकती। इसकी क्रिया काफ़ी गहरी होती है, अतः कई बार पल्था टीला 200 की पूरक औषधि के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। इन दोनों की साम्यताएं इस प्रकार हैं। लक्षण: स्टूल, स्लेस्मिक झिल्लियों से हरा या पीला स्राव। ज्वर का लक्षण: शाम को अधिक मुखर हो जाता है। खुली हवा में जाने पर रोग घट जाता है। संधियों में बात का दर्द होता है। यह दर्द कभी एक संधि में होता है तो कभी दूसरी संधि में पहुंच जाता है। रोग गर्म कमरे में रहने से बढ़ता है। गीली खांसी आती है। हीपर सल्फ 30 या 200 देने से लाभ होता है। गले में काफ़ी घरघराहट होती है। इसमें जस्टिसिया क्यू या 30, आर्सेनिक अल्फा 200, रस्टाक्स 200, चाइना आर्स 30 या 200, नाइट्रम सल्फ 200 या 6 कालीकार्ड 200 देने से लाभ होता है। पल्था टीला में यह सभी लक्षण पाए जाते हैं। पल्था टीला 200 में स्लेस्मिक झिल्लियों से होने वाली सर्दी के स्राव की चिकित्सा के लिए मैंने कई बार इसका सफलता से प्रयोग किया। नई और पुरानी सर्दी में जब पल्था टीला 200 लाभ नहीं करती है, तब इस औषधि से रोगी को फौरन लाभ होता है। एक बार मैंने काली साल 200 का प्रयोग कर एक व्यक्ति के में संधियों का दर्द पैदा कर दिया था। यह दर्द ठीक वैसा ही था जैसा मैं ऊपर बता चुका हूँ। काली ग्रुप में पोटेशियम कल्केरिया ग्रुप में
नेक्ट्रम ग्रुप में स्टेफिस साल्ट ग्रुप, चाइना ग्रुप, पोटेशियम काली ग्रुप। सदैव 30 शक्ति में इस औषधि का प्रयोग किया जाता है काली सर्प का। मेरा विचार है कि 30वीं शक्ति से उपचार के बाद उत्पन्न होने वाले लक्षण होम्योपैथिक के साम्यता के सिद्धांत के अनुरूप ही होंगे। यदि इस औषधि का पूर्ण रूप से सिद्धिकरण किया जाए। धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।